दोस्तों, इस बंदर को क्या हो गया? डॉक्टर बंदर को बेड पर ले जाते हैं। बंदर कहता है, सर में चोट लगी है। तभी डॉक्टर नर्स से पट्टी मांगता है। यह क्या, पट्टी तो बहुत लंबी है। फिर डॉक्टर पूरी पट्टी को बंदर के सर पर लपेट देता है। बंदर को दिखाई नहीं देता, वह इधर उधर कूदता है। तभी गोरिल्ला भी डॉक्टर को अपनी कहानी बताता। गोरिल्ला एक दिन केले खा रहा होता। तभी एक लड़का फुटबॉल के लात मारता। फुटबॉल केले के पेड़ पर लगता और केले का पेड़ मेरे सर पर गिर जाता। सब्सक्राइब प्लीज।